क्या आपको लगता है कि कौवे सिर्फ शोर मचाते हैं? ठहरिए, वैज्ञानिक मानते हैं कि कौवे एक इंसान का पूरा चेहरा पूरी जिंदगी तक याद रख सकते हैं। सिएटल की एक रिसर्च हुई जहां एक इंसान ने कौवे को परेशान किया। अगले 5 साल तक जब भी वो उस आदमी को वहां से गुजरता देखा, कौवे ने उसको पहचान लिया और उस पर हमला किया। कौवे इंसानों की तरह औजार बनाना जानते हैं। वे जानते हैं कि अगर बोतल में पानी कम है तो उसे कंकड़ डाल कर कैसे पिया जाता है। कौवे अपने साथियों को चेतावनी भी देते हैं। अगर एक कौवे के साथ कुछ बुरा हुआ तो वो अपनी भाषा में पूरे इलाके के कौवे को उस दुश्मन के बारे में बता देते हैं।